50,000 का बजट है, बिल्ड कराना है, पर रैम और एसएसडी के प्राइस आसमान छू रहे हैं। आसमान नहीं, पता नहीं क्या क्या छू रहे भाई, उस चीज पर दिमाग मत लगाओ, आप अपने गेमिंग पीसी पे आओ। तो बताओ। जो बजट में आएगा उस पर ध्यान लगाते हैं, रैम और एसएसडी पे दिमाग लगा के क्यों अपना दिमाग खराब करवाते हैं। सीधी सीधी बात, 50,000 तक के जो गेमिंग पीसी बनेगा, 50 नहीं 45 में जो बनेगा बजट गेमिंग पीसी, इसमें होगा Ryzen 5 प्रोसेसर होगा, 512 GB एसएसडी होगी, 16 GB रैम होगा, 450 मदरबोर्ड होगा, और आपका 550 वोल्ट 80+ ब्राउन सप्लाई होगी, 4 फैन RGB कैबिनेट होगी, और 3050 6 GB ग्राफिक कार्ड होगा। ये बजट गेमिंग पीसी